उबले हुए कद्दू आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमने कद्दू और आलू को उबाल लिया है। पानी को हमने रख लिया है, फेंकना नहीं है। 2 कटी हुई प्याज, 2 टमाटर और मिक्सी जार में हम जीरा, काली मिर्च, हरी मिर्च, धनिया पाउडर डालकर इसका पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। इस तरह से हमने इसका पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। अब जो हमने 2 टमाटर काट कर रखे थे इसको हम प्यूरी बनाकर तैयार करेंगे। प्यूरी हमारी बन गई है। कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल दिया है, मेथी दाना डाल दिया है, प्याज, कटी हुई प्याज डालकर इसे अच्छे से फ्राई करना है। फिर हमने इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया, 1 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया, उसके पास जो हमने मसाले पीसे थे, हल्का सा थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया है, टमाटर की प्यूरी और जो कद्दू का पानी बचा था वो भी डाल दिया है, नमक ऐड कर दिया है। इस तरह से आलू और कद्दू को मैश करके डाल देना है। दोनों चीज़ों को 4 से 5 मिनट तक ढक कर चलाते हुए पका लेना है। उसके बाद इसमें आप कस्तूरी मेथी या कटा हुआ हरा धनिया पत्ता डालकर इस तरह से सर्व करना है। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें।